हर हर महादेव। आप सब कैसे हैं? तबीयत बहुत खराब है भाई, गला जाम हो गया, रात भर खांसते खांसते परेशान है। आप डॉक्टर के पास आए, देखते हो बोतल भी चढ़े, शरीर एकदम सुस्त हो गई एकदम पूरा। डॉक्टर भी बाहर ही बैठे, देखो गर्मी की वजह से ये भी बाहर ही बैठे। इतनी गर्मी है ना भाई, कसम से एकदम परेशान हो जा रहे हैं। क्यों डॉक्टर साहब, बोतल वोटल चढ़ेगी मुझे? डॉक्टर तो बोतल की है भाई साहब, आपके कंडीशन अच्छी नहीं है आपकी। पूरी शरीर हिल रही है, एकदम कांप रही एकदम। बीपी गिरे आपकी लो हो चुकी है। चलिए फिर आगे।